ये लड़का सब्जी लेकर जा रहा था कि एक पापा की परी इसके ऊपर गिर जाती है और इस लड़की की वजह से बेचारे इस लड़के के तो टमाटर ही फूट जाते हैं। दरअसल ये लड़की इस राज्य की राजकुमारी है और इसके पिता जल्द से जल्द इसकी शादी करवाना चाहते हैं, लेकिन ये शादी करने से मना कर देती है। अगले ही दिन फिनिक्स पक्षी को बुलाने के लिए इसके पिता एक लप्पू से जादूगर को बुलाते हैं, लेकिन ये जादूगर फिनिक्स पक्षी को बुलाने की जगह उसके बच्चे को बुला देता है। तो जादूगर कहता है लेकिन दूसरी बार फिनिक्स पक्षी को बुला ही देता है और वो पक्षी राजकुमार को ढूंढने के लिए निकल जाता है। और वहीं पे ये गोल मटोल सा बच्चा अपने मगरमच्छ दोस्त के साथ बूमरैंग से खेल रहा था, लेकिन गलती से वो बूमरैंग फिनिक्स पक्षी को लग जाता है और वो बेचारा नीचे गिर जाता है और सभी को लगता है कि फिनिक्स पक्षी ने राजकुमार के रूप में इसके भाई को चुना है। और थोड़ी ही देर में राजा के सिपाही उसके भाई को उठाकर महल में ले जाते हैं और जादूगर कहता है फिनिक्स पक्षी ने तुम्हें चुना है, जिसकी वजह से 7 दिनों के अंदर तुम्हें राजकुमारी से शादी करनी होगी। ये देखता है कि ये तो वही लड़की है जिसने इसे बाजार में टक्कर मारा था, तो ये मना कर देता है। तो जादूगर कहता है अगर तूने शादी नहीं की तो तेरी आंखें निकाल कर गोटियां खेलेंगे। तो ये डरकर शादी के लिए मान जाता है। पार्टी बदल लिया साला।